अस्सलामुअलैकुम। नए मगरबी सिलसिले के असरात गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी और एक दो जगहों पर हल्की फुल्की बारिश की सूरत में देखने को मिले हैं। दोपहर के बाद अगर हम लाइटनिंग रडार पर नज़र डालें तो यहाँ कश्मीर से मुल्हिका पंजाब के कुछ इलाकों में गरज चमक के बादल मौजूद हैं। इसके अलावा कोह सुलेमान से मुल्हिका राजनपुर डेरा गाजी खान के इलाकों में भी चंद मकामात पर बादल देखने को मिल रहे हैं और बाज़ मकामात से बारिश और आंधी की इतलात भी मौसूल हुई हैं। अगर हम सेटेलाइट तस्वीर को देखें तो शुमाली पंजाब के इलाकों में यहाँ पर बादल मौजूद हैं। इसके अलावा खित्ता पोठवार के इलाकों में चंद एक मकामात पर बादलों की तश्कील का अमर जारी है और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में भी बाज़ मकामात पर इस वक्त बादल मौजूद हैं। ये बादल मज़ीद फैल रहे हैं तो रात तक ये जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में देखने को मिलेंगे। कोई खातिर ख़ास स्पेल हो फ़िलहाल नीचे की तरफ इम्कान काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी जो यहाँ पर भारत की सरहद के साथ मुल्हिका इलाके हैं चोलिस्तान पट्टी के, यहाँ पर बारिश का इम्कान रहेगा। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा के रास्ते बादल दाखिल हो रहे हैं तो इनसे भी खित्ता पोठवार शुमाली पंजाब के इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद रहेंगे। बात करें यहाँ पर 2, 3 और 4 मई की, तो 2, 3 और 4 मई के दौरानिए में पंजाब के अक्सर मकामात पर दोपहर के बाद से शाम रात के दौरानिए में बादलों की तश्कील होगी। आंधी चलने का इम्कान है। जहाँ पर थंडर सेल ताकतवर रहे, जिसमें जनूबी पंजाब, वस्ती पंजाब और शुमाली पंजाब के इलाके शामिल हैं, तो इन इलाकों में बारिश भी होगी और बाज़ मकामात पर यालाबारी भी रिकॉर्ड की जाएगी। वैसे अगर पंजाब में बाकी दिनों की बात करें 5 से लेकर 15 मई की, तो मई के पहले 15 के दिनों के दौरान वक्फे से यहाँ पर बादल बनते रहेंगे और बारिशें देखने को मिलती रहेंगी। कुछ इलाकों में इन 15 दिनों के दौरान 2 से 3 अच्छी बारिशें देखने को मिल सकती हैं। वैसे अक्सर मकामात पर 1 से 2 बारिशों का इम्कान मौजूद है। तो आने वाले 15 दिनों के दौरान दर्जा हरारत में कुछ हद तक कमी रहेगी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा, क्योंकि ये ज़्यादातर एक्टिविटीज़ जो होंगी वो दोपहर के बाद होंगी, तो दोपहर के पहले तक जो दर्जा हरारत हैं वो अपनी पीक पर रहेंगे और कई मकामात पर दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा भी रिकॉर्ड हो सकते हैं, जिसमें इंतहाई जनूबी पंजाब के इलाके काबिल ज़िक्र हैं। बाकी इलाकों में 35 से 40 के दरमियान दर्जा हरारत रिकॉर्ड होने का इम्कान मौजूद रहेगा। जैसे जैसे माहौल में नमी का तनासुब बढ़ेगा तो हब्स की कैफियत में भी इजाफा देखा जाएगा। आने वाले 15 दिनों के दौरान किसान भाई मोहतात रहें। रोज़ाना की बुनियाद पर शाम से रात के दौरान बादल बनेंगे, आंधियाँ चलेंगी, गरज चमक के दौरान बिजली गिरने जैसे नाखुशगवार वाक़यात भी पेश आ सकते हैं।